Assalamualaikum. Today we are making बिस्कॉफ मिल्क केक। अब बिस्कॉफ मिल्क केक बनाने के लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो है ये 1 कप मैदा, हाफ कप मेल्टेड बटर, हाफ कप शुगर, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर और हम ये 1 टेबल स्पून बिस्कॉफ स्प्रेड जो है ये यूज करेंगे एंड 4 एग्स। अब मिल्क केक के लिए हमें एवोपोरेटेड मिल्क चाहिए 1 कप, कंडेंस मिल्क चाहिए 1 कप और 1 कप सिंपल जो काउ मिल्क होता है वो चाहिए हमें। ठीक है, अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, बटर और शुगर इन दोनों को हम इस बाउल में डालेंगे और मेल्टेड बटर एंड हाफ कप शुगर। अब से पहले हम बटर और शुगर को बीटर से बीट करेंगे और हमें इसको अच्छी तरह बीट करना है। इन दोनों चीजों को बीट करने के बाद हम इसमें 1 बाय 1 4 एग ऐड करेंगे और ऐड करने के बाद हम इसको बीट करेंगे। 1 बाय 1 एग डाल के इसको बीट करना है। ये देखें बड़ा प्यारा सा बीट हो गया। अब हम इसमें ये 1 टेबल स्पून बिस्कॉफ क्रंची स्प्रेड डालेंगे। क्रंची स्प्रेड डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से दोबारा से बीट करेंगे। ये देखिए मैंने इसको मिक्स कर दिया स्प्रेड को और इसके अंदर सी क्रंच भी हैं बिस्कॉफ बिस्किट के। अब हम इसमें मैदा ऐड करेंगे और ये है मैदा। मैदे के अंदर मैं 1 टीस्पून लाइक दिस। ओके, अब हम इसमें इसको ऐड करेंगे बेकिंग पाउडर। अब ये मैदा मैं इसमें डालूंगी और हम इसको सबसे पहले मैं इसको स्पून के साथ मिक्स करूंगी, देन आई विल बीट इट। अच्छा, मैंने स्पून के साथ ही मिक्स किया है क्योंकि मुझे इसको बीटर से बीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। ये स्पून से बड़ा अच्छे तरीके से मिक्स हो गया और हमने इसी तरह इसको मिक्स करना। इसके बाद ये केक मोल्डर है, इसको मैंने सारा बटर स्प्रेड कर दिया। अब ये मिक्सचर मैं इसके अंदर डालूंगी। देखें इस तरह से मैंने इसको मोल्डर में शिफ्ट कर दिया। अब ओवन आपने 5 मिनट पहले मैंने इसको ऑन कर दिया था। प्री हीट ओवन में आपने इसको रखना है ये 180 डिग्री पर रख के, तो आपने इसमें केक शिफ्ट कर देना, केक का स्टफ। ये देखें ये मैंने रख दिया। अब हम 30 to 40 मिनट तक हम वेट करेंगे और फिर हम इसको चेक करेंगे। सो 30 मिनट गुजर चुके हैं। अब मैं इसको फोक के साथ चेक करूंगी कि ये डन हो गया या नहीं। या इट्स डन। अब मैं इसको बाहर निकाल लूंगी, ओवन बंद कर दूंगी। ओके, केक डन हो गया। अब 1 आवर के लिए हम इसको कोल्ड होने के लिए रखेंगे। जब ये कोल्ड हो जाएगा फिर हम नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करेंगे, फिर हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे। आफ्टर 1 आवर ये जो केक है ये कोल्ड हो गया और अब मैंने क्या किया, उसको मैंने ये देखे मैंने किस तरह की डिश ली है और उसके मिडल में मैंने केक रख दिया। हम स्ट्रेट डिश इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि हमने इसमें मिल्क ऐड करना, उसके लिए हमें इस तरह की डिश लेनी पड़ेगी। ओके, गॉट इट। अब हम क्या करेंगे, ये तीनों मिल्क इस जग में डालेंगे और इनको मिक्स करेंगे। ये देखिए मैंने इनको मिक्स कर लिया और इसकी जो कलर है इसका वो भी चेक करें। अब मैं क्या करूँगी, फोक लेके हमने केक को कुछ इस तरह से करना है ताकि जो मिल्क है ना अंदर तक इसके चले जाए। ठीक है, अब मैं इसमें मिल्क डालना शुरू करूँगी। आपने आराम आराम से डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है, एकदम से सारा मिल्क नहीं इसमें डालना।
अब इसको कवर करके 2 आवर्स के लिए हम फ्रिज में रख देंगे। उसके बाद हम इसकी टॉपिंग करेंगे। सो नाउ वी आर मेकिंग द टॉपिंग फॉर द केक। उसके लिए हम लेंगे डबल क्रीम, बिस्कॉफ स्प्रेड 1 टेबलस्पून एंड 2 से 3 टीस्पून जो है वो शुगर के लेंगे और इसमें हम सारी चीज़ें डालेंगे। ये देखें मैंने सारी चीज़ें इस जग में डाल दी हैं। अब मैं इसको बीट करूँगी। ये देखें हमने इस तरह से इसको बीट करना है कि ये इतना थिक हो जाए। ये देखें दूध जो है वो सारा इस केक के अंदर सोक हो चुका है। अब हम ये जो हमने टॉपिंग बनाई है ये हम इसके ऊपर सारी स्प्रेड करेंगे। ये देखें मैंने सारा इसके ऊपर स्प्रेड कर दिया क्रीम को। अब मैं बिस्कॉफ बिस्किट्स जो हैं उसको मैंने क्रश किया छोटे छोटे पीसेस में। अब मैं ये ऊपर स्प्रिंकल कर दूंगी। सो दिस इज द फाइनल लुक of the Biscoff milk cake. I hope you will like my video, my recipe. So like it, subscribe it and share it and make it and enjoy it. Okay, Allah Hafiz.